रावण जी, आपका फोन बज रहा है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। आपको चाहने वाले किसी ने तहे दिल से याद किया है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठाइए और उनसे बात कर लीजिए। किसी को जरूरी बात करना है आपसे। मिस्टर रावण जी, प्लीज पिकअप द कॉल। मैं तहे दिल से रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपको। आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है।